दुनिया के 3 सबसे खतरनाक पक्षी और लास्ट वाला तो इंसानों की भी वाट लगा सकता है। नंबर 3 फॉल्कन। ये दुनिया का सबसे तेज शिकारी है और इसकी सबसे खास बात यह है कि जब ये शिकार करता है तो इसके शिकार को खुद नहीं पता चलता कि उसका शिकार हो चुका है। नंबर 2 गोल्डन ईगल। ये इतना ज्यादा खतरनाक है कि बंदर और स्लोथ जैसे जानवरों को ये लेकर उड़ जाता है और जिन जानवरों को ये नहीं हरा सकता उनको ये पहाड़ों पर से धकेल देता है। और नंबर 1 इस पक्षी का नाम है, रुको जरा सबर करो। अरे बता दूंगा, पर ये जानने से पहले वो सब तो करो जो लाइक सब्सक्राइब वगैरह होता है। हाँ करो। तो इस पक्षी का नाम कैसोवेरी है। ये पक्षी उड़ नहीं सकता पर दौड़ने में बहुत ज्यादा तेज है और इसके पैर में 3 से 4 इंच के खंजर होते हैं और कई इंसान को तो इसने मौत के घाट उतारा भी है। पर एक और बहुत प्यारा सा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता, उसका नाम आप कमेंट में लिखोगे फटाफट।